बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से रमज़ानुल मुबारक का इतवार का पैकेज देते हैं, इतवार बाज़ार का। आज मेरे प्यारे भाई आपको 25 बकरे दिखाने, 25 के 25 बकरे दो दांत के अंदर। इसके अंदर मेरे प्यारे भाई 20-21 बकरे जो है ना खस्सी हैं, 4 बकरे इसके अंदर आंडल हैं। तो बाकी मेरे प्यारे भाई रेट आपको बिल्कुल ही मुनासिब दूंगा। आज आपको बड़ी लाट दिखानी है। अगर सीज़न लगाना चाहते हैं ना मेरे प्यारे भाई, आप लोग सीज़न लगाएं। 4 पैकेज देता हूँ मेरे प्यारे भाई। यही बकरा ईद के बाद आपको पता है कितने का सेल होगा। अभी रमज़ान की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह से आपको हमारे फार्म पर 10 से 15 हज़ार रुपये बकरा सस्ता मिल रहा है। भाई कैमरे से आपको जानवर दिखाता हूँ, सारे जानवर चला फिरा के दिखाऊँगा। और मज़े की बात है 20 खस्सी बकरे और अल्हम्दुलिल्लाह से इसके अंदर 5 जो है ना आंडल है और 2 दांत सारे के सारे। अल्हम्दुलिल्लाह से इसके अंदर खीरा कोई नहीं है। अभी आपको भाई कैमरे से जानवर दिखाता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और शेयर और कमेंट लाजमी करना है मेरे भाई। आज आपको दरमियाने साइज़ के बकरे दिखाने हैं। अगर आप लोग कुछ कमाना चाहते हैं ना तो दरमियाने साइज़ का एक पैकेज देते हैं मेरे प्यारे भाई। आप मेरे प्यारे दोस्तों, भाई कैमरे की वीडियो माशाल्लाह से जानवर आप लोग देख सकते हैं, सारे के सारे दरमियाने साइज़ के 50 kg से लेके 45 kg के 55 kg वाले बकरे दरमियाना साइज़ है। हर बंदे की फरमाइश थी कि शादेब भाई कुछ दरमियाने साइज़ के बकरे दिखाएं, तो मैंने कहा आज अपने दोस्तों को दरमियाने साइज़ के बकरे दिखाता हूँ। जो 5 बकरे इसके अंदर आंडल हैं, अगर आप लोग कहोगे तो उनको खस्सी भी करा के देंगे। और इसके अंदर कोई भी जानवर अगर नुक्स वाला होगा वो हमारा होगा मेरे प्यारे भाई। 25 के 25 बकरे 2 दांत के सारे ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ें। ये मेरे प्यारे भाई 25 बकरे आपको एक साथ दिखा रहा हूँ, सारे के सारे ज़बरदस्त चीज़ें। खुली के अंदर हमने चारा डाल दिया है। बकरे आप लोग देख लें, सारे एक्टिव बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से और हेल्दी बकरे। तो मेरे प्यारे भाई 2 दांत की गारंटी है, सबके सब 2 दांत और ओरिजिनल बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से। तो रेट मेरे प्यारे भाई मुनासिब होगा। जो पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। सारे के सारे डबल हड्डी के चौड़ी छाती के बकरे मेरे प्यारे भाई। तो ये 25 बकरों का आज आपको एक पैकेज देने वाला हूँ शादेब गोट फार्म की तरफ से। जो भाई जल्दी रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। आप लोग मंडी का भी विजिट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। मंडियों का ये देखें, प्योर खस्सी बकरा और 2 दांत दिखाओ इसके भाई। ये देखें प्योर 2 दांत का बकरा अल्हम्दुलिल्लाह से। इसके अंदर 4 दांत कोई नहीं है, सारे के सारे 2 दांत बकरे हैं। इन्हीं बकरियों के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह से 3 महीने अभी आप लोग मेहनत कर सकते हैं। 3 महीने से ऊपर पड़े हुए हैं, तो आप लोग कितना प्रॉफिट कमा सकते हैं ये आप लोग खुद अंदाज़ा लगा लें। या अपनी कुर्बानी के लिए भी लेना चाहें ना, वो भी आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह से ले सकते हैं। दरमियाना साइज़ पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह से लोग लेना चाहते हैं, क्योंकि जो बड़ा बकरा होता है ना वो मिलता है आपको 90 का, 95 का, 1 लाख का, 1.5 लाख का। लेकिन आपको ये वो चीज़ है मेरे प्यारे भाई निहायत ही मुनासिब रेट पे मिलती है, जो अल्हम्दुलिल्लाह से जो खुश नसीब भाई होगा इंशाल्लाह से ये लाट लेगा। और 25 बकरों का आपको एक पैकेज देंगे। तो मेरे प्यारे भाई नंबर लिख लें मेरा 0331473970 वाले पर रब्ता करें। एक 0334 वाले पे छोटे भाई के साथ रब्ता कर सकते हैं। कार्गो की सर्विस आल पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। यही बकरे अगर आप लोग लेना चाहते हैं जल्दी से शॉर्ट स्क्रीन दें, अभी रब्ता करें और अभी बुकिंग करवाएं मेरे प्यारे भाई। अगर आप कहेंगे कल परसों तक हम लोग ये बकरे रोक लेंगे, आप हमें 50-1 लाख टोकन करवा दें। आप लोग बकरे यहाँ पे आके देखें, इसमें से कोई बकरा अगर आपको नहीं पसंद आता वो बकरा हमारा होगा। कोई इसके अंदर बीमार होगा वो बकरा भी हमारा होगा। 5 बकरे आपको पहले बता रहा हूँ इसके अंदर जो है ना आंडल हैं, बाकी 20 के 20 खस्सी बकरे हैं। और दरमियाना साइज़ है मेरे प्यारे भाई सारे बकरों का। अल्हम्दुलिल्लाह से दरमियाने साइज़ के बकरे क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि ये वो साइज़ होता है जो अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग 3 महीने इसके ऊपर मेहनत करते हैं ना। अभी एक मिसाल है 45 से 50 kg के हैं, 3 महीने अभी आप इनके ऊपर मेहनत करें, यही बकरा 70 से 75-80 kg तक तैयार हो सकता है। वो खुराक के ऊपर है, वो कौन सी खुराक देनी है वो हम आपको बताएंगे अल्हम्दुलिल्लाह से। बाकी मेरे प्यारे भाई आपको यही बता रहा हूँ, ये साइज़ लेंगे ना आप अल्हम्दुलिल्लाह से कभी भी मायूस नहीं होंगे। तो मेरे प्यारे भाई 25 बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। तो नंबर आपको दोबारा भी बता देता हूँ, 0331473970 वाले पर रब्ता करें या 0334 वाले पे। 25 बकरों का अल्हम्दुलिल्लाह से ना तो आपको 65 रेट देते हैं ना 60 देते हैं मेरे प्यारे भाई, निहायत ही मुनासिब रेट होगा। और भी बंदों का आप लोग रेट चेक कर रहे हैं और भी फार्म वाले आपको बकरे दिखा रहे हैं, इसी साइज़ का बकरा लोग आपको 60-60 हज़ार रुपये में दे रहे हैं। लेकिन हम आपको एक मुनासिब रेट पे पैकेज बना के दे रहे हैं। 25 बकरे हैं और 25 के 25 2 दांत। क्योंकि अभी लोग कहते हैं कि यार शादेब भाई खीरा बकरा कोई ना हो, क्योंकि अभी कुर्बानी के दिन बहुत करीब आ चुके हैं, 3 महीने पड़े हुए हैं। ये आज रमज़ानुल मुबारक का 13वें रोज़े का आपको एक पैकेज देता हूँ मेरे प्यारे भाई। दोबारा भी आपको बकरे चला फिर आके दिखाता हूँ। 25 बकरे हैं मेरे प्यारे भाई, इनको ज़्यादा नहीं रोज़ाना
रोज़ाना की आप अल्हम्दुलिल्लाह से 10 से 12 किलो गंदम खिलाओगे ना, यही बकरा अल्हम्दुलिल्लाह से 1 महीने के बाद, 1.5 के बाद इनका आप वज़न देखेंगे। या गोश्त वाला जो वंडा होता है अगर आप कहेंगे वो भी आपको हम देंगे। अपने फार्म का जो हमारा वंडा है वो भी खुद तैयार किया हुआ, वो भी आपको मिल जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई सब्ज़े में अभी आप अल्हम्दुलिल्लाह से बरसीन भी खिला सकते हैं और जंतर का सीज़न भी है मेरे प्यारे भाई, जंतर भी लगा सकते हैं क्योंकि ये जब ख़त्म होता है तो जंतर ये बकरे काफ़ी शौक़ से खाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से मज़े से ये बकरे खाते हैं। तो मेरे प्यारे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से अगर आपको इन्हीं की साइज़ की यानी कि बकरियां चाहिए या थोड़ा मज़ीद बड़ा बकरा चाहिए ना, वो भी आपको मिल जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह से उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। आपने हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब गोट फार्म को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, यार दोस्तों को ज़रा बकरे दिखाओ जो 2 दांत वाले बकरे ना, सारे के सारे दिखाते जाओ अल्हम्दुलिल्लाह से। ये मेरे प्यारे भाई ये देखिए दांत दिखाओ इसके, ये देखें प्योर 2 दांत के बकरे माशाल्लाह से। इसमें कोई टेंशन नहीं है कि कुर्बानी पे बकरा तैयार नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह से नहलाए धुलाए हुए बकरे नहीं खड़े हुए, बिल्कुल ही साफ़ सुथरे बकरे और हेल्दी बकरे। ये देखिए नंबर 2 पे जैसे आ रहा है, पहले भी आपको 5-6 बकरे दिखाएंगे। ये देखें प्योर खसी बकरा और ये देखिए इसका माशाल्लाह से वज़न देखें और इसकी लेंथ और हाइट आपके सामने। ये बकरा भी देखें, दांत सबके आपको चेक करवाएंगे मेरे प्यारे भाई। 25 के 25 बकरे, 45 से लेके 50 केजी वाले दरमियाना साइज़। ये वो साइज़ है जो आप अल्हम्दुलिल्लाह से हर वक्त बेच सकते हैं क्योंकि जितनी महंगाई है अल्हम्दुलिल्लाह से हर वक्त बेच सकते हैं क्योंकि जितनी महंगाई है मेरे प्यारे भाई, इतना दोस्त अफोर्ड नहीं कर सकते 1,00,000-1.5 लाख वाला बकरा। तो अल्हम्दुलिल्लाह से नॉर्मल साइज़ वाले बकरे लें और ख़ुद भी कारोबार करें और अपने दोस्तों को भी इस कारोबार के अंदर लाएँ। ये देखें मेरे भाई सारे के सारे ओरिजिनल वाइट बकरे, एक आध बकरे इसके अंदर कलर वाला होगा। अभी लास्ट में आपको मज़ीद चला फिरा के दिखाता हूँ बकरे, फिर मैं वीडियो का एंड यही करना चाहता हूँ। वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह से काफ़ी लंबी बन चुकी है। तो ये 25 बकरे आपने अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करना है मेरे प्यारे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह से बड़ा बिजनेसमैन भी होगा ना, वो ये बकरे लाजमी लेगा। गरीब अमीर सब के लिए आज एक ऐसी ऑफ़र है जो अल्हम्दुलिल्लाह से रमज़ान का पैकेज होगा। इसी के अंदर अगर आप कहते हैं कि यार शाहज़ेब भाई हमें 10 बकरे और करके दें, 10 आपको देंगे। अगर आप कहते हैं 5 और डाल के दें, 5। इसमें मैं आपको दोबारा बता दूं, ये शर्त नहीं होगी कि आप इसमें से 25 बकरे एक साथ लें। कोई दोस्त ऐसा होता है जो कहता है कि यार शाहज़ेब भाई हमें 10 बकरे दे दो, 5 बकरे दे दो या 2 बकरे दे दो, वो आपको मिल जाएंगे। लेकिन राब्ता लाजमी करें। डेरा गाजी खान में आप लोग जब भी विज़िट करें एक बार हमारे फार्म का भी विज़िट लाजमी क्या करें मेरे प्यारे भाई। हम आपके साथ अच्छा ताउन करेंगे, आपकी सोच से भी ज़्यादा, आपको तवक्को से भी ज़्यादा आपको रेट सस्ता मिलेगा। 10,000 से लेके 15,000 रुपये रेट सस्ता मिलेगा। ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो मेरे प्यारे भाई अभी आपको ये वीडियो के एंड में दोबारा चला फिर आके दिखा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग चेक कर सकते हैं और ये मैं आपको बता रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से सोचिएगा ज़रूर कि यार शाहज़ेब भाई ने आज हमारे लिए एक ऐसा पैकेज निकाला है तो हमें भी सोचना चाहिए इस पैकेज के बारे में। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। माशाल्लाह से दोस्तों एक ब्रीडर बकरा नज़र आया, माशाल्लाह से इसका रेट पूछते हैं कि भाई क्या मांगता है और कितने में देगा, दांतों में ये कितना है। अल्हम्दुलिल्लाह से जो मैंने वीडियो बनाई है ना, 60,000 रुपये वाले बकरे भी जहाँ तक मेरा आइडिया बिक जाएंगे। उम्मीद तो मुझे काफ़ी है क्योंकि रेट उस बंदे ने सबसे मुनासिब है। प्यारे भाई 2 दांत है 4 दांत है, 2 कितना रेट मांग रहे हो? 20। फाइनल कितने में दोगे? 1 लाख का फाइनल बनेगा, 1 लाख रुपए का फाइनल बनेगा मेरे प्यारे भाई। ये आप लोग बकरा देख लें, लेकिन ये रेट ज़्यादा बता रहा है, ये तकरीबन 65 या 70 तक बने ना बकरा। ठीक है आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी जानवर वगैरह दिखाता हूँ। अच्छा 25 के बकरे भी आपको साथ साथ दिखाने मेरे प्यारे भाई। ये आपको दिखाता हूँ 2, 4, ये 5 बकरे बिल्कुल ज़बरदस्त और उठ क्लास चीज़ हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से भाई से इनकी प्राइस पूछ लेते हैं, ये भाई क्या मांगता है और कितने में देगा। अल्हम्दुलिल्लाह से अभी ज़रा वो कस्टमर के साथ मसरूफ़ है, हमें भी चीज़ दिखाता है और हम भी रेट पूछते हैं इससे। चाचा क्या मूल मांगते हैं भाई नेरा? ये टोटल कितनी है? ओ नाल है। अच्छा 6 का कितना मांगते हुए? 6 का क्या मूल मांगते चाचू? फाइनल चाचू कितना है बन सन? 30 हज़ार रुपये के फ़ाइनल बन रहे हैं। यही बकरा सर्दियों के अंदर 20 से 22 हज़ार रुपये में बिक रहा था। 5,000 6,000 रेट ऊपर चला गया छोटे बकरे का। तो खैर इसकी अपनी चीज़ है, हम कोई बहस नहीं करना चाहते। और ये चीज़ें माशाल्लाह से कड़ी है 3 बच्चों की, इनका भी रेट पूछते हैं भाई से। ये भाई क्या मांगता है 3 का और फाइनल कितने में देगा? कितना मांग रहे चाचा जुमा? 26,000। चाचा फाइनल कितना था पर्सन? 23,000 500 के हिसाब से। ये देख लें मेरे प्यारे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से सबसे मुनासिब रेट, पहला रेट मंडी में हमें ये मिला है। और जो वो खसी बकरों का रेट था वो भी काफ़ी बेहतर था और मुनासिब रेट था। तीनों बकरों को ज़रा दिखाओ, ये देख लो मेरे भाई। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर। और 3 ये ब्रीडर बकरे खड़े हैं मेरे प्यारे भाई, माशाल्लाह से ब्रीडर बकरों का रेट पूछते हैं। ये कज़न है मेरा, इससे पूछते हैं ये फाइनल कितना है। मतलब कितना है जैसे फाइनल
मंगदा पे 90, फाइनल कितना दे पाना सर? नहीं, देने वाली बात कर। इस तरह का बकरा लोग 60 से 65 में दे रहे हैं। फाइनल बताओ। 75 रेट ज़्यादा कर रहे हो वजन, 75 रेट ज़्यादा कर रहे हैं मेरे प्यारे भाई। लेकिन ये है कि अगर 55 या 60 तक बने ना। अच्छा, दोंदे हैं, खीरे हैं, 4 दांत हैं, तो फिर यार अल्लाह के बंदे 4 दांत के बकरे हैं। तो मेरे भाई आप लोग देख लें, 4 दांत के बकरे हैं, तो आप लोग देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। तो आगे चलते हैं, ज़रा आपको और भी मंडी का विज़िट करवाते हैं और आपको जानवर वगैरह दिखाते हैं।